फसल है, आप देख सकते हैं। तो हम जा रहे हैं ट्रैक पर आगे, देखेंगे रास्ता आगे कोई ऐसी जगह देखेंगे जहाँ पर हमारे लिए सरवाइव करना बहुत अच्छा हो और जहाँ पर हम खाना वगैरह सब कुछ अच्छे से बना सकें और जीत वगैरह आने का या ये वो खतरा भी ना हो हमें, क्योंकि भाई व्लॉग तो बनते रहेंगे, पहले हम हमारी जान है। हमने कुछ खाने वगैरह बनाने के लिए कुछ चीज़ें उठा रखी हैं हमने, तो यहाँ पर खाना वगैरह भी बनाएंगे। वो पानी है,